हेलो दोस्तों। तो आपको पता है कि आज ABCD का ट्रिप डे है। सारे अल्फाबेट्स ट्रिप पर जा रहे हैं और बहुत मज़ा आने वाला है। हर डब्बे पर अलग अलग अल्फाबेट बैठा हुआ है, आप देख सकते हैं। और ट्रेन थोड़ी रुक रुक के चल रही है ताकि थोड़ा इंजॉयमेंट भी हो साथ साथ। क्या ख्याल है? ABCD EF तो चल पड़े, अब जी को आने में थोड़ा टाइम लग रहा है। क्या ख्याल है आपका? ऐसा ही है? जी हाँ, क्योंकि ये अल्फाबेट्स आपस में बातें भी कर रहे हैं खूब सारी और बहुत इंजॉय कर रहे हैं। आज इनके स्कूल का ट्रिप डे है क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और ये बहुत मज़ा करने वाले हैं। अब आप देख सकते हो आई पर ट्रेन रुकी है, बीच में इनका स्टे भी हो रहा है। और देखें जे को, तो देखें हाँ, सब कितना एंजॉय कर रहे हैं। क्या आपका भी स्कूल ट्रिप जाता है? इनका तो जा रहा है, बहुत मज़ा कर रहे हैं लोग। तो दोस्तों, आपको कैसा लग रहा है इनका ट्रिप? एंजॉय करे हो? अल्फा लाइन का तो देखो, वैसे तो जंगल का बादशाह बना फिरता है, पर यहाँ पर बहुत चिल है। क्यों? क्योंकि उसके बहुत सारे फ्रेंड्स भी उसके साथ हैं। सब बहुत मज़ा करें। और मंकी को तो देखो, हाँ कितना प्यारा लग रहा है। और देखो एंड फॉर नेस्ट को तो देखो, इस पर चिड़िया भी बैठी है, चुप करके खामोशी से बैठी है, उड़ भी नहीं रही। क्यों? क्यों भला उड़ेगी? क्योंकि उसके फ्रेंड्स तो उसके साथ हैं, बहुत मज़ा कर रहे हैं। राहुल को तो देखो, ओवर राहुल को कैसे घूर घूर कर देख रहा है। चलो जी बच्चों, अब मेरे साथ आप सब रिवाइज करें। थोड़ा सा हम म्यूजिक फॉर्म में ABC को रिपीट करते हैं। क्या ख्याल है आपका? आप भी घर पर ये ट्रिक यूज़ किया करें। लेट्स स्टार्ट। ABCDEFG, ABCDEFG, HIJKLMNP, ABCDEFG, HIJKLMNP, PQRSTU, PQRSTU, VWXYZ, VWXYZ,